वॉशरूम में माइक्रोवेव है। सो गाइस मैं मॉल आई थी एंड मुझे इवान का डायपर चेंज करना था, तो मैं आई थी बेबी वाले जो रूम होता है ना वॉशरूम में, यहाँ पे एक डायपर चेंजिंग के लिए और ये बड़ों के लिए वहाँ भी डायपर चेंजिंग के लिए 2 सिटिंग एरिया दिया हुआ है और ये सब नॉर्मल है। बट ये है इंटरेस्टिंग, मैंने फर्स्ट टाइम वॉशरूम में माइक्रोवेव देखा है। मैंने इससे पहले कभी भी वॉशरूम में माइक्रोवेव नहीं देखा है। ये एक्चुअली इसलिए दिया हुआ है कि अगर आपका बेबी बहुत छोटा है, अगर बॉटल वाला दूध देते हो और दूध गर्म करना है तो आप इसमें कर सकते हो, जैसे हम लोग नैन प्रो वगैरह बनाते हैं। सो कूल, मतलब ये बहुत अच्छा आइडिया है, लाइक बहुत अच्छा है, न्यू मॉम के लिए बहुत सही है।